कल मैं एक बर्थडे पार्टी में गई थी और वहाँ एक 4 साल का बच्चा ट्रैम्पोलिन पे बहुत ही मज़े से जंप कर रहा था। अराउंड 5-7 मिनट जंप करने के बाद जब वो ट्रैम्पोलिन से उतरा तो उसको खांसी चढ़ गई और वो 5-7-10 मिनट तक खांसता ही रहा। उसको थोड़ी देर बैठ के रेस्ट करना पड़ा। उसके बाद वो पार्टी एंजॉय तो कर रहा था पर थोड़ा अनईजी था। मैंने उसकी मदर से पूछा कि ये पहले भी हुआ है कि ये फर्स्ट टाइम है। तो उसकी मदर ने याद करके बोला कि जब ये पार्क में जाता है और भागता है तो भी ये खांसने लग जाता है, तो हम इसको पार्क नहीं भेजते। जब ये स्पोर्ट्स क्लास में होता है तो भी घर आता है तो थोड़ी देर तक खांसता ही रहता है। यह सिम्टम नॉर्मल नहीं है। इट इज़ पॉसिबल कि इस बच्चे को सांस के रास्ते में कोई दिक्कत है। सिम्टम ऑन एक्सर्शन यानी कि coughing ऑन एनी फिजिकल एक्टिविटी इज़ एन अर्ली साइन ऑफ एस्थमा। अगर किसी बच्चे को इस टाइप के सिम्टम्स आ रहे हैं तो उन्हें एक पल्मोनोलॉजिस्ट से चेकअप ज़रूर कराना चाहिए।